नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मैं अपने चैनल पे जूतों संबंधित रिपेयरिंग, शूज बनाना एवं रिपेयरिंग करना और सोल बदलना जैसी जानकारी आपको मैं देता रहता हूं और रिपेयरिंग की जानकारी देता रहता है। दोस्तों अभी दीपावली का त्यौहार निकला है, 2-3 दिन हुए हैं और देखिए जूते आए हैं मेरे पास में। ये देखिए ये जल गए हैं दोस्तों। किसी ने रॉकेट बम जला के और छोड़ दिया तो वो जाके पड़ोसी के घर में जाके गिरा और ये पड़ोसी के घर में जाके ऐसा रखा रहा तो इधर जा घुस के और ये जल गया। देखिए दोस्तों, खुशियां मनाइए मगर ऐसा भी नहीं कि अपना किसी का नुकसान करें। बम फोड़िए, घर में जो है अपना छोटे मोटे बम फोड़ के अपना खुशियां मनाइए। ये देखिए रॉकेट बम छोड़ दिए, दूसरे के घर में जाके जूते जल गए। उनका विवाद भी हुआ है इस बात पे से। ऐसा ना करें दोस्तों। आइए इसको मैं बना के बताता हूँ। ये देखिए इसमें कपड़ा है, ये मैचिंग कपड़ा है, इसमें लगा के बना के बताऊंगा। इसकी कटिंग करके और इसको मैं ऐसा डिजाइन से बना के बताऊंगा। ये ढक जाएगा, कम से कम जूता खराब नहीं होगा, फेंकने लायक नहीं है। जूता सही है, ये देखिए चारों तरफ से सही है। जूता कहीं से फटा नहीं है, ना कुछ नहीं है, नया जूता है। लेकिन ये रखा था ऐसा तो इसमें आतिशबाजी घुस गई है, रॉकेट बम। अब इसको मैं सुधार के बना के बताऊंगा तो ग्राहक कम से कम कुछ दिन पहन लेगा। आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।